मोहम्मद करीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हैदर ऑटो। दोस्तों, आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। जो पिछली वीडियो लगाई थी वो इंजन खुले हुए के मुतल्लिक थी, तो ये आप देख सकते हैं कि इसका चाइना की वही बाइक है। इसका इंजन मुकम्मल हो गया है, इसकी सारी फिटिंग हो चुकी है। तो अभी आपको इसका साउंड भी सुनवाते हैं। अभी टैपड वगैरह लूज़ है इसके, तो इसकी आवाज़ हो रही है टैपटों की। बाकी तो सारा काम क्लियर हो चुका है। आप आवाज़ सुन सकते हैं। आप ये देखें आप कि सारी इसकी फिटिंग हो चुकी है। तो ये देखें आप, ये देख सकते हैं। तो तकरीबन इसके ऊपर जो ख़र्चा आया इंजन के, मजदूरी और खराद मशीन वाले के डाल के टोटल ख़र्चा जो है तकरीबन 10,000 से ऊपर हो गया इसका ख़र्चा। तो इसमें रिंग पिस्टन मुकम्मल है, टैमर चैन किट है, सील किट है, जैन किट है, तो क्लच प्लेटें हैं, तो कनेक्टर राड है। तो इसका सब काम किया है, तो तभी इतना ख़र्चा हो गया है। तो मजदूरी भी साथ है हमारी, तो ये इसका मुकम्मल ख़र्चा इतना हो गया है। तो यही थी हमारी वीडियो आज की। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।